कॉकटेल भी थे मेरे पास और ये है बजरीज है और ये रेड आइज में है, जावा है, लवबर्ड है, कुछ बीके है, कुछ ये आपके सामने पीस हैं, विजुअल पेल फेलो के पीस हैं और रीज़नेबल प्राइस में लेके आए हैं। और आपके पास नीचे जो हैं सारे के सारे जो हैं इन्हीं के पट्टे हैं, वो भी रीज़नेबल प्राइस में लेके आए हैं। पास जो पड़े हुए हैं ना, ग्रीन फिशर है, क्रीमिनो है, ब्लू है और वाइट है, अल्बाइनो वगैरह। तो इनके रेट तो सेम ही हो गए हैं, बल्कि वाइट का पिट गया है और यानी कि कलर वाले का जो है ज़रा रेट थोड़ा सा अप है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आप देख रहे हैं हैदर पेट्स वर्ल्ड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप और आपके पेट्स होंगे बिल्कुल खैरियत से, मज़े में। जनाब आप देख रहे हैं कि मेरे दाएं बाएं सारी जगह सुनसान है, वीरान है और जो मार्केट जो है वो बिल्कुल नहीं लगने दी जा रही। पुलिस वाले जो हैं काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहे हैं। उसकी वजह ये बताई जा रही है कि एक तो रोड ब्लॉकेज है और दूसरा यहाँ पे साइडों पे बैंक्स वगैरह हैं, तो इस वजह से जो है मार्केट जो है काफ़ी डिस्टर्ब है। सेलर्स आए हुए थे मार्केट में, लेकिन अब जो है वो सूरत हाल डिफरेंट है। काफ़ी देर से, मुझे भी 2-3 घंटे हो गए मार्केट में घूमते हुए, लेकिन बहुत मुश्किल हो रही है वीडियो बनाते हुए, देखते हुए कि कोई जो है ना सेलर नहीं टिक रहा। उसकी वजह यही है कि पुलिस वैन जो है बार बार चक्कर लगा रही है और पैदल पुलिस वाले जो है वो भी घूम रहे हैं और गलियों से भी निकाल के जो है वो बाहर भेज रहे हैं ताकि कोई मार्केट जो है वो ना लग सके। तो चलिए कोशिश करते हैं जनाब, अगर कोई सेलर जो है वो नज़र आता है तो वीडियो बनाते हैं, देखते हैं कोई बर्ड मिलते हैं। तो आज वैसे इंतहाई दिल दुखी है और यकीन करें कि वीडियो बनाने को दिल नहीं कर रहा जब आप तकरीबन 1 घंटे का सफ़र करके मार्केट पहुँचे और आगे सूरत हाल तब्दील हो, आपको बिल्कुल भी जो है वो आइडिया ना हो चीज़ों का, और यहाँ पहुँचें और चीज़ें डिफरेंट हों तो दिल टूट जाता है। तो चलिए जरा इसी टूटे दिल और दुखी दिल के साथ वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं अगर कोई मिल जाता है तो वीडियो बनाते हैं जनाब, प्राइस अपडेट आपके साथ शेयर करते हैं। व्यूअर्स, मार्केट में भगदड़ मची हुई है, पुलिस वाले काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहे हैं, लेकिन आदिल भाई से मालूम कर लेते हैं कि सुबह से कितने बजे के आए हुए हैं और क्या सूरत हाल रही है। क्या सुबह से यही काम चल रहा है मार्केट में डिस्टर्बेंस का? परिंदे ही माशाल्लाह से काफ़ी अच्छे ले गए हैं, तो मालूमात करते हैं जनाब इनसे और डिटेल लेते हैं जनाब। अस्सलाम वालेकुम आदिल भाई। सलाम, क्या हाल है जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताएं। शुक्र अल्लाह का जी, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। आदिल भाई कितने बजे से हैं सुबह से? तकरीबन मैं 10 बजे आ गया था। तो डिस्टर्बेंस ऐसे ही है पुलिस? बस कभी 2-3 दफ़ा आए हैं, अच्छा, वो चले जाते हैं, हम फिर खड़े हो जाते हैं ऐसे ही सुबह से चल रहा है। आज जम के कारोबार नहीं हुआ? जम के नहीं हो रहा। जम के नहीं। जी। तो क्या क्या कुछ लेके आए थे परिंदों में आप? कॉकटेल भी थे मेरे पास और ये है बजरीज है और ये रेड आइज में है, जावा है, लवबर्ड है, कुछ बीके है, कुछ ये आपके सामने है। मतलब म्यूटेशन सारी लेके आए थे, लेकिन मज़ा ख़राब कर मज़ा ख़राब कर दी। अच्छा ये बताएं, रेड आइज कितने का दे रेड आइज का मैं 1500 का दे रहा हूँ, 1400 का पेयर मिल जाएगा। ठीक है। नरमादा? हाँ जी, नरमादा कन्फर्म होगा। ठीक हो गया। ये जो सादा बजरी है ये मिल जाएगा 1000 रुपये का पेयर। ठीक हो गया। और कॉकटेल का एक पेयर है और एक फ़ीमेल है। फ़ीमेल है जो 2000 की, रेड आइज येलो में, और ये पेयर है 4000 रुपये का। ग्रे का पेयर है? 4000 रुपये का जी, पेयर है पूरा। कॉकटेल के रेट फिर चढ़े हुए हैं? हाँ जी, कॉकटेल बिक जाता है, मिलता भी कम है और बिक भी जाता है। ठीक है। और लवबर्ड में? लवबर्ड में ये मिल जाएगा 900 रुपये का पीस और जो कलर में है वो 1000 रुपये का पीस। 1000 रुपये का? जी। 1800 और 2000? हाँ जी, 2000 का जोड़ा। जावा का 1000 रुपये का पेयर। 1000 रुपये? हाँ जी, वाइट ले ले, ग्रे ले ले, जोन सा मर्जी ले ले। वैसे कस्टमर था आज मार्केट? हाँ जी, कस्टमर है, आता जा रहा है। ठीक है। बिका है, थोड़ा माल बिका है लेकिन। हाँ जी सही है, मतलब कस्टमर है, डिस्टर्बेंस की वजह से डिस्टर्ब है कस्टमर। जी जी। ठीक है। नंबर शेयर करें। 0324 50 90 210 शादरा लोकेशन है। ये आदिल भाई हैं और आदिल भाई हमेशा माशाल्लाह ज़बरदस्त क्वालिटी के परिंदे लेके आते हैं मार्केट में जनाब, और आज भी परिंदे इनके पास अच्छे हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मार्केट जो है वो स्टेबल नहीं है, मार्केट लगने नहीं दी जा रही। इस वजह से ये भी गली में छुपते छुपाते खड़े हैं। तो जनाब जिन दोस्तों को इनके पास मौजूद खूबसूरत से परिंदे पसंद आते हैं उनके साथ रब्ता कर सकते हैं। कार्गो अवेलेबल नहीं होता है इनके पास, आप दोस्त जानते हैं। जी व्यूअर्स, मोइन भाई आए हुए हैं मार्केट में, तो इनसे भी मालूम कर लेते हैं जनाब कि ये कितने बजे आए हैं मार्केट में और इनको किस तरह की सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है। और वैसे ये फर्स्ट टाइम ही आए हैं लारी अड्डा, तो इनका एक्सपीरियंस भी मालूम कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोइन भाई। वालेकुम अस्सलाम। हैदर भाई कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, लगा शुक्र है। मोइन भाई फर्स्ट टाइम आया मार्केट? जी फर्स्ट टाइम मार्केट में आया हूँ मैं। इससे पहले ट्वेंटल जाता था, लेकिन ये फर्स्ट टाइम मार्केट में आया हूँ मैं। तो पहला एक्सपीरियंस ही ख़राब रहा है? पहला एक्सपीरियंस ख़राब रहा है, लेकिन इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आते रहेंगे तो मार्केट ठीक चलती है। आपके ख्याल में यहाँ कस्टमर बहुत है, लेकिन जो तंग कर रहे हैं उसकी वजह से कस्टमर हैदर भाई चला जाता है। जी ठीक है। मोइन भाई क्या क्या लेके आए हैं मार्केट? हैदर भाई ऊपर सेपरेट पेल फेलो के पीस हैं, विजुअल पेल फेलो के पीस हैं और रीज़नेबल प्राइस में लेके आए हैं। और आपके पास नीचे जो हैं सारे के सारे जो हैं इन्हीं के पट्टे हैं, वो भी रीज़नेबल प्राइस में लेके आए हैं।
ठीक हो गया जनाब। पट्ठों से शुरू कर लेते हैं। पट्ठों में क्या क्या है? हैदर भाई ब्लू फिशरी है, स्प्लिट पेल फेलो, पार ब्लू स्प्लिट पेल फेलो हैं, अल्बाइनो के हैं, क्रीमिनो के हैं। ठीक हो गया जी हैदर भाई। और ऊपर वाले खाने में? ऊपर वाले जो है विजुअल पेल फेलो है, पार ब्लू ओपलाइन पेल फेलो है, ब्लू ओपलाइन पेल फेलो है, ग्रीन ओपलाइन पेल फेलो है, ग्रीन ओपलाइन स्प्लिट पेल फेलो है, पार ब्लू ओपलाइन स्प्लिट पेल फेलो। सारी पेल फेलो फैमिली उठा लें? जी सारी पेल फेलो की फैमिली उठा के लेके आए हैदर भाई। ठीक है। तो पट्ठे क्या हैं जनाब? पट्ठों का रेट जो है 1500 रुपये पेयर है हैदर भाई, और ऊपर जो विजुअल पेल फेलो है वो 2000 रुपये का है, जो स्प्लिट है वो 1000 रुपये का पीस है। अच्छा माशाल्लाह मुनासिब रेट में लगाए हैं आपने। के अंदर हैदर भाई कोई ज़्यादा रेट नहीं? जी हैदर भाई मुनासिब रेट। जी मोइन भाई, इसके अलावा और कौन कौन से बर्ड्स हैं? हैदर भाई इसके अलावा जावा मिल जाएगी आपको सेटअप पे, कॉकटेल मिल जाएगा, पेल फेलो की ज़्यादा मोटिशन मिल जाएगी, और इंशाल्लाह कुछ दिनों तक कनौर भी मिल जाएगा आपको, पाइनएप्पल कनौर। उसके अलावा सन चिक वगैरह, ब्लू टर्कोइज वगैरह। जी इंशाल्लाह हैदर भाई बड़े बर्ड की तरफ हो रहे हैं मूव। ठीक है। ये देख सकते हैं जनाब, सारे फैंसी जो है इस वक्त गली में मौजूद हैं, और उधर से पुलिस वालों ने जो है वो डिस्टर्ब किया है तो इधर सारे मूव कर गए हैं। बाकी ये खूबसूरत से परिंदे जो हैं मोइन भाई के पास अवेलेबल हैं, और माल्टों की खुशबू में बैठे हैं माशाल्लाह से, और ये ज़बरदस्त क्वालिटी आपके सामने है। आपने इनके सेटअप की वीडियो भी देखी, जो बेसिकली अपना ही सेटअप है। तो जिन दोस्तों को इनके पास मौजूद जो खूबसूरत से परिंदे पसंद आते हैं उनके साथ रब्ता कर सकते हैं। ऑल ओवर पाकिस्तान डिलीवरी है, नंबर भाई ने शेयर कर दिया। जी व्यूअर्स, अबू बकर भाई आ चुके हैं बसंत की छुट्टियां ख़त्म होने के बाद माशाल्लाह से, और इस हफ़्ते ये पिंजरा कुछ खाली खाली नज़र आ रहा है। देखते हैं जनाब कौन कौन सी म्यूटेशन है इनके पास और क्या लेके हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है हैदर भाई? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। आप बताएं कैसे हैं? जी अल्लाह का शुक्र। आज फिर पुलिस ने वही काम कर दिया? हाँ जी, आज पुलिस ने दौड़े लगाई हुई हैं। हम तो अभी अभी आए हैं, खड़े ही हुए हैं, देख रहे हैं क्या बनता है। तो मुझे भी तकरीबन घंटा हो गया है, और एक घंटे में दूसरा तीसरा चक्कर है इनका। ऐसे ही है, आप कोई करें ना कुछ हमारे लिए, कोई सिफारिश वगैरह करें कोई। मैं तो हर वीडियो में कहता हूँ सीरियसली कि सीएम साहिबा को बाकी मामलात की जगह इस मामले में भी सोचना चाहिए कि दूसरे शहरों से लोग आते हैं यहाँ पे बर्ड वगैरह सेल करने के लिए, बड़ी अच्छी एक मार्केट लगती है, तो उनको प्रॉपर कोई एक जगह जो है ना वो दे देनी चाहिए जहाँ पे ये हर वीकली 2 4 5 घंटों के लिए लोग अपना कारोबार जो कर सकें। तो कौन कौन से परिंदे हैं जनाब आज आपके पास? हमारे पास जो पड़े हुए हैं ना, ग्रीन फिशर है, क्रीमिनो है, ब्लू हैं, और वाइट हैं, अल्बाइनो वगैरह। तो इनके रेट तो सेम ही हो गए हैं, बल्कि वाइट का पिट गया है, और यानी कि कलर वाले का जो है ज़रा रेट थोड़ा सा आपका 100-150 रुपये सही हो गया। अल्बाइनो का आपको मिल जाएगा 1500 का जोड़ा, और जो कलर वाला है वो 1800 का जोड़ा मिल जाएगा। और ये ब्लू वो है पेल फेलो, ये आपको मिल जाएगा 4000 का जोड़ा। ठीक हो गया। और ये टेम कॉकटेल है, ये मिल जाएगा हाँ जी 3000 रुपये का। और बाकी अगर किसी को चाहिए हो तो और भी माशाल्लाह हैं, तैयार हो रहे हैं। ठीक है। और इसमें आए नीचे ये भी सेम रेट? हाँ जी सेम रेट, ये कलर वाला जितना भी है 1800, और जो वाइट है वो 1500। अभी क्या परचेजिंग वगैरह कर रहे हैं कि नहीं? नहीं, रमज़ान की वजह से परचेजिंग बंद कर दी है। बस अब देखेंगे आगे सूरत हाल, जैसे सूरत हाल है वैसे परचेजिंग करनी बनती ही नहीं है, क्योंकि मार्केट लगने नहीं दे रहे। तो बस यही है कि बर्ड सेल नहीं होता, बर्ड सेल नहीं होता, परेशानी बनी हुई है। हाँ जी परेशानी बनी है, और बर्ड्स को संभालना फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है। ये ऑस्ट्रेलियन नीचे पड़ा हुआ है, ये 1200 का रेड आइज में और 1000 रुपये का ब्लैक आइज में मिल जाएगा। ठीक है। बड़े जोड़े हैं पट्टे? हाँ जी बड़े जोड़े हैं। और अगर किसी को कॉकटेल चाहिए टेम करने के लिए, हैंड फीड वाला वो भी पड़ा हुआ है, ठीक वो भी मिल जाएगा। अगर पेल फेलो चाहिए, पेल फेलो के और भी पड़े हुए हैं मेरे पास पीस। सही है। नंबर शेयर करेंगे? नंबर है मेरा 0336 46 30 880। यहाँ आके देख के ना मेरी अपनी तबीयत ख़राब हो गई। जाहिर है बंदा इतनी दूर से आए, आधे पौने घंटे का सफ़र करके आए, और आगे आके जनाब फिर मार्केट डिस्टर्ब हो, तो जाहिर है अफसोस तो होता है बंदे को। पेट्रोल लगा के आना, टाइम निकालना, सारे कामों को पीछे छोड़ के एक काम के लिए आना, वो भी ना हो तो जाहिर है अफसोस तो होता है। बिल्कुल ऐसे ही है, टाइम निकाल के आना, और ऊपर से फिर जब ऐसा यहाँ पे हो तो बंदा डिसाइड हो जाता है। ऐसे ही है। चलें जनाब, अल्लाह ताला खैर करे। अच्छे की उम्मीद ही होनी चाहिए और उम्मीद रखनी चाहिए। तो जनाब ये खूबसूरत से परिंदे अवेलेबल हैं अबू बकर भाई के पास। तो जिन दोस्तों को इनके पास मौजूद जो खूबसूरत से परिंदे पसंद आते हैं वो इनके साथ रब्ता कर सकते हैं, कार्गो अवेलेबल है।